जोनों को 17 भागों में बांटा गया है। और फ्रेंड्स यदि आप इन रेलवे जोन के नामों को गौर से देखेंगे तो पाएंगे कि 4 रेलवे जोन ऐसे हैं जिनके नाम सीधे सीधे जो है दिशा के नाम पर है, जैसे पूर्व रेलवे, पश्चिम रेलवे, उत्तर रेलवे, दक्षिण रेलवे। और 6 रेलवे जोन ऐसे हैं जिनमें मध्य जुड़ा है या मध्य के साथ साथ दिशा भी जुड़ा है, जैसे पूर्व मध्य रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे। और फ्रेंड्स 4 रेलवे जोन ऐसे हैं जिनमें कि 2 दिशाओं के नाम दिए गए हैं, जैसे पूर्व उत्तर रेलवे, उत्तर पश्चिम रेलवे। और फ्रेंड्स 3 ऐसे रेलवे जोन हैं जिनमें कि आपस में कोई भी समानता आपको नजर नहीं आ रही होगी, जैसे सीमांत रेलवे, तटीय रेलवे। तो फ्रेंड्स हम लोग पार्ट 1 में ऐसे रेलवे जोनों को देखेंगे जिनमें सिर्फ एक दिशा देकर उनका मुख्यालय पूछा जाता है। इसकी संख्या 4 है। तो फ्रेंड्स पहले हम लोग इसको एक डायग्राम से समझेंगे और फिर उसकी ट्रिक भी देख लेंगे। पार्ट 2 में हम लोग ऐसे रेलवे जोनों को देखेंगे जिनमें दिशा के साथ साथ मध्य भी जुड़ा रहता है, जिसकी संख्या की 6 है। और फिर फ्रेंड्स हम लोग पार्ट 3 में ऐसे रेलवे जोनों को देखेंगे जिनमें 2 अलग अलग दिशाओं के नाम दिए रहते हैं, इसकी संख्या 4 है। और फ्रेंड्स हम लोग सबसे लास्ट में पार्ट 4 में 3 ऐसे रेलवे जोनों को देखेंगे जिनमें आपस में कोई भी समानता नहीं रहती है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारे सभी 17 जोन जो है वो पूरे हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग अपना पार्ट 1। तो फ्रेंड्स पहले इसे हम डायग्राम से समझेंगे। तो हमारा पूर्व रेलवे का मुख्यालय कोलकाता है, पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय मुंबई चर्च गेट है, उत्तर रेलवे का मुख्यालय दिल्ली है और हमारा दक्षिण रेलवे का मुख्यालय चेन्नई है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देखते हैं कि इसे हम ट्रिक से कैसे याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स जब कभी भी आपसे सिर्फ एक दिशा का नाम देके उसका मुख्यालय पूछा जाए तो ट्रिक होगा खोल मुंह दिल चैन। खोल से कोलकाता हो जाएगा, मुंह से मुंबई, दिल से दिल्ली और चैन से चेन्नई। बस फ्रेंड्स इसमें आपको सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है कि इनका जो दिशाओं का जो क्रम होगा वो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण होगा। तो फ्रेंड्स अब हम लोग पार्ट 2 में मध्य वाले सारे रेलवे जोनों को देखेंगे। हमारा मध्य रेलवे का मुख्यालय है मुंबई बीटी, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय है हाजीपुर, पश्चिमी मध्य रेलवे का मुख्यालय है जबलपुर, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय है इलाहाबाद, दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय है सिकंदराबाद और एक है दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, इसका मुख्यालय है बिलासपुर। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देखते हैं इसकी ट्रिक। तो फ्रेंड्स जब कभी भी आपसे मध्य या दिशा के नाम के साथ साथ मध्य देकर उसका मुख्यालय पूछा जाए तो हमारा ट्रिक हो जाएगा मुंह हाजिर। जब इला सिका विला, मुंह से मुंबई वीटी हो गया, हाजिर से हाजीपुर हो गया, जब से जबलपुर हो गया, इला से इलाहाबाद हो गया, सिका से सिकंदराबाद हो गया, बिला से बिलासपुर हो गया। बस फ्रेंड्स आपको सिर्फ इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि बीच के ये जो 4 रेलवे जोन है ये तो बिल्कुल सिंपल दिशा के नाम पर है, पर सामने के यह फर्स्ट और पीछे का यह लास्ट रेलवे जोन का नाम थोड़ा सा अलग है। फ्रेंड्स इस तरह हमारा यह मध्य वाला पार्ट भी समाप्त हो चुका है। अब हम लोग ऐसे रेलवे जोनों को देखते हैं जिनमें 2 दिशाओं के नाम के साथ उसका मुख्यालय पूछा जाता है। पूर्वोत्तर या उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय है गोरखपुर, उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय है जयपुर, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय है हुबली जो कि कर्नाटक में है और लास्ट दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय है कोलकाता। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देखते हैं अपनी ट्रिक। तो फ्रेंड्स जब कभी भी आपसे 2 दिशाओं के साथ उनका मुख्यालय पूछा जाए तो हमारा ट्रिक होगा गोरा जय बाहुबली काला। गोरा से गोरखपुर हो जाएगा, जय से जयपुर हो जाएगा, बाहुबली से हुबली हो जाएगा और काला से कोलकाता हो जाएगा। तो बस फ्रेंड्स इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसमें जो दिशाओं का जो क्रम होगा वो बिल्कुल उसी तरह से होगा जैसा कि मैंने आपको ऊपर दिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से अब तक हम लोगों ने 14 रेलवे जोनों को याद कर चुके हैं। अब सिर्फ पार्ट 4 में अपवाद वाले बचे हुए 3 रेलवे जोनों को देखते हैं। हमारा फर्स्ट है पूर्व तटीय रेलवे, इसका मुख्यालय भुवनेश्वर है। सेकंड है उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे, इसका मुख्यालय मालीगांव में है जो कि गुवाहाटी में है। और थर्ड है कोलकाता मेट्रो जिसका कि मुख्यालय कोलकाता ही है और यह हमारा नवीनतम मुख्यालय है। चलिए फ्रेंड्स इसको अब हम लोग देखते हैं कि ट्रिक से कैसे याद रख सकते हैं। तो हमारा ट्रिक है भुवना माली काला। भुवना से भुवनेश्वर हो जाएगा, माली से मालीगांव हो जाएगा, काला से फिर से कोलकाता हो जाएगा।
तो देखा फ्रेंड्स आप लोगों ने कितनी आसानी से हमने आपको 4 भागों में भारत के सभी 17 रेलवे जोन और उनके मुख्यालय को आसानी से ट्रिक और मैप से याद करा दिया। तो फ्रेंड्स यदि आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स यदि अभी भी आपको यहाँ सब्सक्राइब रेड कलर में दिख रहा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड कलर के सब्सक्राइब को प्रेस करें और साथ में आगे आने वाले इस बेल को भी जरूर प्रेस करें। और एक जरूरी बात कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि आपको बार बार सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है, बस कभी भी लाइफ में एक बार ही इसे यहाँ से सब्सक्राइब करें और यह चैनल लाइफ टाइम आपके लिए बिल्कुल बिल्कुल फ्री रहेगा। आप हमारे इन ट्रिक्स को भी जरूर देखें।